हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय अनदर मिनी व्लॉग। तो मैं यहाँ पे उठ गई हूँ। उठने के बाद मैंने नहा लिया है। नहा के फिर मैं पूजा करूँगी। पूजा करने के बाद ये मेरा प्यारा सा बच्चा मेरे पास आता है, तो इसको थोड़ा बहुत प्यार करके फिर मैं चली जाती हूँ किचन में खाना बनाने। खाने में मैंने रोटी, सब्जी और चावल बनाया है। चावल और सब्जी मेरे हस्बैंड लंच पे लेके जाएंगे, तो मैंने उनको ब्रेकफास्ट दे दिया है। फिर अब वो काम पे निकल जाएंगे। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो वो रेडी हो गए हैं काम के लिए, तो अब वो चले जाएंगे काम पे। तो वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत थैंक यू आप सबका।